મધ્યપ્રદેશ ટુરિઝમ દ્વારા અમદાવાદમાં રોડ શો યોજાયો પ્રવાસન સંસ્કૃતિને પ્રોત્સાહન અપાયું ગુજરાતના ટ્રાવેલ એજન્ટો અને ટુર ઓપરેટરો સાથે રાજ્યના પ્રવાસનની નવી તકો વલણો અને સ્થળો પર ચર્ચા મધ્યપ્રદેશ પ્રવાસન બોર્ડ દ્વારા રાજ્યની પ્રવાસન ક્ષમતા પ્રદર્શિત કરવા અને રાજ્યમાં વધુને વધુ પ્રવાસીઓને આકર્ષવાના ઉદ્દેશ્ય સાથે અમદાવાદમાં ટ્રાવેલ રોડ શોનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું આ રોડ શોમાં રાજ્યની સમૃદ્ધ સંસ્કૃતિ કલા વન્યજીવન અને મુખ્ય પ્રવાસન સ્થળોને વ્યાપકપણે પ્રમોટ કરવામાં આવ્યા હતા ગુજરાતના ટ્રાવેલ એજન્ટ અને ટૂર ઓપરેટરો મળી નવા પ્રવાસન ઉત્પાદનો અને સેવાઓના વિકાસ मार्केटिंग व्यूहरचना परस्पर सहकार माटे तकों अंगे चर्चा करी थी अहवा अश्विन लिंबासिया युवराज पडोले मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड में कार्यरत हूँ और यहाँ गुजरात प्रदेश में आज अहमदाबाद में हम आप सब लोगों से मिलने के लिए आए हैं मध्य प्रदेश के पर्यटन के बारे में चर्चा करके थोड़ा सा आप लोगों को अपग्रेड भी करना है कि हमने नया क्या मध्य प्रदेश में किया है और क्या करने जा रहे हैं दोनों के बारे में चर्चा करें तो मध्य प्रदेश के हम जब बात करते हैं तो हमारे ध्यान में आता है कि द हार्ट ऑफ इंटरवल इंडिया भारत का हृदय प्रदेश है उसके साथ साथ मध्य प्रदेश को और भी बहुत सारे नंबर वन के जो दर्जा प्राप्त है जैसे टाइगर स्टेट ऑफ इंडिया लेपर्ड स्टेट ऑफ इंडिया घड़ियाल स्टेट ऑफ इंडिया और अब नया सबसे बड़ा चीता स्टेट ऑफ इंडिया बिकॉज मध्य प्रदेश आप जानते हैं कि दैट इज़ द ओनली स्टेट एंड वी हैव ओनली वन प्लेस दैट इज कनो नैशनल पार्क वे चीता हैबिलिटेट आफ्टर सेवेंटी टू ईर्स ऑफ एक्सटेंशन उसके बाद हम एक नई जो चीज़ हमने की है वो इंटरा स्टेट एयर टैक्सी सर्विस शुरू की हैं जिसमें टूरिस्ट को कम समय में ज़्यादा डेस्टिनेशन में जाके और uh, वहाँ की जो यूनिक चीज़ें हैं वो देखने का मौका मिलता है उसको अभी हमने मध्य प्रदेश में और हम आगे चल के बढ़ाने वाले भी हैं